मुसलमानों ने बड़ी साथ धाज के मिलाद और नबी मनाई है, मनाई 12 को है। मैं सारे मुसलमानों से पूछता हूं, आपने 12 को मिलाद मनाया? आपको किसने बताया कि हजूर 12 को आए थे? कम अज कम तारीख विलादत तो घर वालों से पूछ लेते। हर बात अबू हुरैरा से पूछने वाली नहीं होती। इसलिए कि तुमने जिस नबी का मिलाद मनाया है, तुमने किसी घर वाले से पूछने की जहमत ही नहीं की कि मुस्तफा कब आए। तारीख विलादत मोहल्ले वालों से नहीं पूछी जाती, तारीख विलादत ससुराल वालों को पता नहीं होती, तारीख विलादत हमसायों को पता नहीं होती, तारीख विलादत का पता होता है घर वालों से। तुमने घर वालों से नहीं पूछी, तुमने पूछी रावियों से। और जिस वक्त मेरा नबी आया था उस वक्त कोई रजी अल्लाह मुसलमान नहीं था।